Hello friends, I am Preet Singh. How are you all? I hope you all are well. If you have not subscribed to our YouTube channel AV Education, then subscribe. Videos can reach you. बेस्ट गेमिंग पीसी बिल्ड अंडर ₹5000 ईयर 2026। मुख्य कंपोनेंट सिलेक्शन 2026 के मार्केट के हिसाब से 50,000 में आपको AMD Ryzen प्लेटफॉर्म चुनना चाहिए क्योंकि यह बजट में बेहतर वैल्यू देता है। कंपोनेंट रिकमेंडेशन एस्टिमेटेड प्राइस CPU प्रोसेसर AMD Ryzen 5 5600 और 8500G 11,000 से 12,000। GPU ग्राफिक्स कार्ड AMD Ryzen RX 6600 8GB VRAM 19,000 से 20,000। मदरबोर्ड ग्राफिक्स B450M और B550M DS3H 6,000 से 7,000। रैम 16GB 8GB × 2 DDR 3200 mAh 3,500 से 4,000। स्टोरेज 512GB NVMe M.2 SSD 3,000 से 3,500। PSU पावर सप्लाई 550 वाट 80+ ब्रॉन्ज 8 एक्सपोर्ट्स ऑब्लिक डीप कोल 3,000 से 3,500। कैबिनेट एनी RGB कैबिनेट विथ गुड एयर फ्लो 3,000। टोटल 49,500 to 50,000। कंपोनेंट्स को गहराई से समझें। CPU गेमिंग के लिए 6 कोर्स और 12 थ्रेड्स जरूरी है। Ryzen 5 5600 एक बेस्ट वैल्यू प्रोसेसर है जो RX 6600 के साथ मिलकर बिना किसी रुकावट के काम करता है। GPU ₹50 के बजट में AMD Ryzen RX 6600 सबसे ताकतवर कार्ड है। यह NVIDIA के RTX 3050 से काफी बेहतर परफॉर्मेंस देता है और 1080 पिक्सल गेमिंग के लिए किंग माना जाता है। रैम कभी भी सिंगल स्टिक 16GB × 1 ना लें, हमेशा 2 स्टिक 8GB × 2 लें। इससे डुअल चैनल मेमोरी का फायदा मिलता है और गेमिंग में FPS बढ़ जाते हैं। पीसी बिल्ड करने का स्टेप बाय स्टेप तरीका। पीसी को खुद असेंबल करने में लगभग 30 से 45 मिनट लगते हैं। यह आसान तरीका है। मदरबोर्ड तैयार करें। मदरबोर्ड को उसके बॉक्स के ऊपर रखें। CPU सॉकेट खोलें और प्रोसेसर के सुनहरे त्रिकोण ट्रायंगल को सॉकेट के निशान से मिलाकर आराम से बैठाएं। इसके बाद रैम को क्लिक की आवाज आने तक
स्लॉट्स में दबाएं। SSD और कूलर लगाएं। M.2 NVMe SSD को उसके छोटे स्लॉट में लगाएं और स्क्रू टाइट कर दें। अब CPU के ऊपर थर्मल पेस्ट लगाएं और CPU कूलर को कस दें। कैबिनेट में फिटिंग कैबिनेट को खोलें और IO शील्ड मदरबोर्ड के पीछे वाला हिस्सा को पीछे लगाएं। अब सावधानी से मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर स्क्रू की मदद से फिट करें। पावर सप्लाई PSU जोड़ें। PSU को कैबिनेट के नीचे वाले हिस्से में लगाएं। अब मदरबोर्ड के 24 पिन केबल और CPU के 8 पिन केबल को जोड़ें। ग्राफिक्स कार्ड GPU लगाएं। सबसे आखिरी में GPU को सबसे ऊपर वाले PCIe स्लॉट में लगाएं और PSU से आने वाली पावर केबल उसमें जोड़ दें। ध्यान रखने वाली बातें। मॉनिटर इस PC के साथ 1080 पिक्सल 144 हर्ट्ज या 165 हर्ट्ज का मॉनिटर सबसे अच्छा रहेगा। OS विंडोज 10 या 11 को SSD में ही इंस्टॉल करें ताकि PC 10 सेकेंड्स में बूस्ट हो सके। एयर फ्लो सुनिश्चित करें कि कैबिनेट में कम से कम 2 पंखे आगे हवा खींचने के लिए और पीछे हवा बाहर निकालने के लिए हो। अगर आपको कंपोनेंट्स के दाम कम करने हैं तो सेल का इंतजार करें या किसी विश्वसनीय लोकल मार्केट से ऑफलाइन खरीदारी करें। वहां आपको 1000 से 2000 की और बचत हो सकती है।